ये देखें कितनी सारी इंजन में से आवाज़ें आ रही है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद हसन और आप देख रहे हैं हसनैन ऑटो बाइक रिपेयरिंग। दोस्तों वीडियो को आप पूरा देखें, बगैर खोले इंजन फिट करके दिखाऊंगा। ये देखें कितनी सारी इंजन में से आवाज़ें आ रही है, कितनी आवाज़ें आ रही हैं। लगता है अभी जो है ना इसका इंजन ख़त्म हो गया है। वो कौन सा फॉल्ट है साथ में आपसे भी शेयर करेंगे, आपने वीडियो को पूरा देखना है। सबसे पहले इसका टाइपेड कवर खोलते हैं, क्योंकि आवाज़ इस तरह आ रही है जिस तरह इसमें इंजन में मोबाइल ना आ रहा हो ऊपर की तरफ। टाइमिंग है जो इसके अंदर होते हैं ना केम, वो उसमें से आवाज़ आ रही है, और इस तरह पिस्टन में से आवाज़ आ रही है। क्योंकि ये खाली जगह है, इसकी आवाज़ नहीं आ रही। चलो इसको देखते हैं इसके अंदर एल है या नहीं है। गेज खोल के देखते हैं इसके अंदर एल है या इंजन में नहीं है। अब जी मैंने गेज को साफ़ कर लिया है, इसको गेज मार के देखते हैं। ये देखें इंजन में मोबाइल है, इंजन के मोबाइल भी नया डाला हुआ है, बिल्कुल सामने खड़ा हुआ है। उसके बाद जी आपने हेड की गोल प्लेट को खोल लेना है, 10 mm की टी लगेगी वहाँ पे। उसके बाद आपने इसको टाइमिंग पे खड़ा करना है। टाइमिंग चेक किया हमने, टाइमिंग बिल्कुल ओके है। तो मैग्नेट वगैरह खोल रहे हैं, तो आप कोई टूल की इसकी ज़रूरत पड़ेगी। टूल के साथ इसको मैग्नेट के पैर खींचेंगे। चोट से भी बाहर निकलता है मैग्नेट, लेकिन उसमें से मैग्नेट का नुकसान होगा। उसके बाद आपने मैग्नेट प्लेट को खोलना है, सेम ही तरीका है जिस तरह हम कोई आम बाइक खोलते हैं। ठीक है, बिल्कुल वेरी इजी है, आप बिल्कुल आसानी से काम कर सकेंगे। थोड़ा सा वीडियो को मैंने स्पीड पे लगा दी ताकि आपको जल्दी से सिखा पाऊँ। ये पहले आपने देखा जहाँ मैंने उंगली रखी है वहाँ पे आप गरारी चेक करें, उसके जो है ना जो एल पंप गरारी उसके दांत बिल्कुल नहीं थे। वैसे हमने मैग्नेट लगा के इसकी गरारी को बाहर निकाले। गरारी को बाहर निकालते ही फिर आपसे रूलर वाला काबला खोलना है। रूलर वाला काबला खोल के टाइमिंग चैन को बाहर की तरफ आपने निकालना है। रूलर भी साथ हमारा निकल के आएगा। उसके बाद ये देखें वो गरारी है एल पंप की, जिस वजह से हेड के ऊपर एल नहीं जा रहा था, तो हमारी बाइक इतनी शोर कर रही थी। ये आप गौर से नज़दीक से देखें, बिल्कुल इसके जो दांत होते हैं ना गरारी के, बिल्कुल प्रेस हो गए, ख़त्म हो गए, जिस वजह से हमारी बाइक इतना सारा आवाज़ कर रही थी। तो बस थोड़ा सा ख़र्चा, इसको आप रिप्लेस करेंगे, आपका मसला हल। ये टेंशनल निकाला है, इसको चेक करें, क्योंकि नीचे वाला जो छर्रा होता है अगर वो टेंशनल हमारा ख़राब होता है तो उसको रिप्लेस करते हैं। एल सील हमने चेक की है, एल सील पे जो ना हॉट थी, तो इसकी ये सील छल्ला ये दोनों भी ये चेंज करेंगे। उसके बाद आपने अच्छे से इसको धो लेना है, मैग्नेट प्लेट को और इंजन वाली जगह का, क्योंकि कोई चीज़ खुश्क रही तो फिर सील हमारी अच्छे से काम नहीं करेगी। दोनों प्लास पकड़ के आपने इसको खोल लेना है, क्योंकि ये बुरश वाली होती है गरारी, आपको आसान इजी एक साइड में जिस तरह मैंने खोलना लगा सकते हैं। जो जनरल गरारी रहती है तो फिर हमें दूसरी साइड भी खोलनी पड़ती है। ये बुरश वाली आसानी से आप लगा सकते हैं। इसी तरह आपने उसके ऊपर बिल्कुल टाइट कर लेना है बुरश को, गरारी वाले को नए वाला बुरश लगाया ना। ठीक है, ये भी गरारी मैंने क्रोनलिफॉन कंपनी के लिए, क्योंकि इसके जो पार्ट्स होते हैं मुनासिब कीमत होती है, और उसके बाद जो है ना मिलते अच्छे भी परफॉर्मेंस करते हैं, जनरल की तरह होते हैं ये पार्ट्स। तो आपने भी यही इस्तेमाल करना है। उसके बाद आपने प्लास से या कोई स्क्रू की मदद से इसको हल्की सी पांच करके टाइट करना है। जो टाइमिंग चैन भी इसमें हम न्यू डाले हैं, क्योंकि टाइमिंग चैन चलती चलती घिस गई थी, जिस वजह से वो भी हमारी टाइमिंग चैन भी ख़त्म हुई थी। 82 नंबर की टाइमिंग चैन लगती है 70 में। इसको आपने डालने का तरीका देख लेना है, बिल्कुल वेरी इजी है। ऊपर से हमने टाइमिंग को जैसे नीचे फेंका, नीचे किया, तो उसके दूसरे हाथ से इसको कनेक्टर रॉड में गरारी के ऊपर फिट कर दिया। उसके बाद आप इसके रूलर निकालेंगे। रूलर भी हम क्रोनलिफॉन कंपनी के यूज़ कर रहे हैं। क्रोनलिफॉन कंपनी का जो पार्ट्स होते हैं बहुत ही अच्छे और जो है ना मुनासिब कीमत होते हैं। इसका जो नंबर वाला हिस्सा है क्रोनलिफॉन जहाँ पर लिखा हुआ है, इसको अपने बाहर की तरफ कर लेना है, और इसको टी की मदद से थोड़ा अंदर कर लेना है, सेंटर में खड़ा करके। जिस तरह देखें मैं वीडियो में पकड़ रहा हूँ, इसी तरह आपने इसको काम करना है। सेम ही आपने काम करना है। वॉइस अलग से रिकॉर्ड कर रहा हूँ ताकि आपको टाइम बच सके, जल्दी से आपको मैं सिखा पाऊँ। उसी तरह आपने उसका काबला वगैरह बुल्ट वगैरह लगा लेना है, छोटा रूलर लगा रहे हैं। ठीक है जी। उसके बाद जी वही गरारी लगा रहे हैं अपनी इसकी टाइमिंग वाली। तो इसकी टाइमिंग का हमें ख़ास नोट रखना है। ये मैंने देखें टी वाला निशान बिल्कुल सामने ऊपर तीर की तरफ आएगा ऊँचा। तो फिर मैं आपको करीब से दिखाता हूँ। ये देखिए यहाँ पे आपने टी का निशान रखना है, ऊपर पार्ट के ऊपर कट लगा हुआ है, और दूसरा कट जो लगा हुआ है ना हेड के ऊपर, जो और जो टाइम गरारी है ना उसके ऊपर थोड़ा सा निशान है। ये सेम निशान इसे हेड के कट के बराबर होना चाहिए। ये पुराना मॉडल है, इसमें ये पतरी लगती है,
यहाँ पे 9 mm के बोल्ट लगेंगे। इसको आपने लगा के इसको अच्छे से टाइट कर लेना है। अगर ये ना हो कि भूल जाएं फिर हमारे बोल्ट ही खुल जाएंगे तो फिर और मसला बढ़ जाएगा, हमारा नुकसान ना हो। ये चीज़ें बताएगा आपने नोट रखें। इंजन के में कोई भी आपकी थोड़ी सी गलती नहीं आनी चाहिए। टेंशनर को वैसे ही फिट करना है आपने, ठीक है। उसका स्प्रिंग वगैरह ला के अच्छे से इसको आपने भी टाइट कर लेना है, देख लेना है अच्छे से कि हमारा ये टेंशनर काम कर रहा है नहीं काम कर रहा है। मैं किक मार के चेक करवाता हूँ। अब इसको देखते हैं इसके अच्छे से काम कर रही है नहीं कर रही है, ऊपर नीचे हो रहा है, ठीक है। हमारा टेंशनर जो है ना सही से काम कर रहा है, ऊपर नीचे हो रहा है, मतलब इसकी फ़िटिंग सही है। फिर इसकी ये सील भी नहीं डाल रहे हैं, सील भी हमने वहीं इस्तेमाल करनी है क्रोन लिफान कंपनी की। उससे और भी अच्छी कंपनी हैं, अगर वो आप लेना चाहें तो ठीक है, लेकिन ये क्रोन लिफान की मुनासिब कीमत होती है और पार्ट्स भी अच्छा होता है। उसके बाद हमें इसका जो रबड़ वाला छल्ला है इसको भी तब्दील कर रहे हैं। ये ना हो कि ये दोबारा फिर लीक करेगा। आपको पता ही है गर्मियों में फिर मोटरसाइकिल जल्दी हीट होते हैं, जो सील है हमारी ये लीक करना होगी शुरू। तो ये कमज़ोर थी, इसी वजह से मैंने इसको मुनासिब समझा इसको रिप्लेस करने में, ठीक है जी। इसके बाद वैसे हमने प्लेट के बोल्ट लगा लेना है। बोल्ट लगा के थोड़े से आपने पंच करना है, ठीक है ना, ठीक की मदद से या किसी की चीज़ की मदद से पकड़ कर नोक वाली ना हो तो उसको प्लेट अंदर से फिक्स आ जाए। मैग्नेट को आपने अच्छे से साफ़ कर लेना अंदर से, क्योंकि मिट्टी वगैरह धूल डस्ट वगैरह जमी होती है। उसके बाद वैसे ही इसका नट बोल्ट लगा लेना है। मैग्नेट का नट बोल्ट लगा के आपको पुलर की मदद की ज़रूरत पड़ेगी। इसको पकड़ के आपने अच्छे से टाइट कर लेना है। मैग्नेट नट भूल गए तो फिर ये ऐसे ही निकलेगा मैग्नेट, जिस तरह गोली निकलती है। इसका आपने ख्याल रखना है। नीचे वाला टैपट कवर खोला है, उसके अंदर बिल्कुल भी एल नहीं था, थोड़ा सा भी नहीं तो जैसे ही हम टैपट कवर खोलते हैं उसके अंदर एल होता है। उसके बाद आपने टैपट एडजस्ट करने हैं, क्योंकि इसके अंदर एल नहीं आ रहा था, जिस वजह से टैपट हमारे बहुत से इसकी लेवल से भी ज़्यादा ढीले हो गए थे। अब इसको भी स्टार्ट करते हैं, इसकी आवाज़ सुनते हैं। तो जी दोस्तों, देखा आपने हमारी बाइक अल्हम्दुलिल्लाह परफेक्ट बन चुके। और जो एल पम्प का मसला था वो एल गाड़ी ने उठा लिया है। तो जो इसमें से आवाज़ आ रही थी वो आवाज़ का यही मसला था, क्योंकि पिस्टन तक एल नहीं जा रहा था, इसी वजह से पिस्टन आवाज़ कर रहा है। इस तरह कस्टमर के पास इतनी गुंजाइश नहीं है, इसमें बाद में इसको रिप्लेस करवाएगा। तो बस आज की वीडियो इन्फॉर्मेशन आपके लिए इतनी ही थी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं फिर न्यू वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। अल्लाह हाफिज़।